मेरे पास इन्फिनिक्स स्मार्ट 7 एक सेट आया है जिसमें प्रॉब्लम है कि ये सेट एक दो शॉप से रिटर्न हो गया है जो कि डेड है। मैंने इसको वन बाय वन ट्रेस किया। इसका मैंने पावर सेक्शन का सील रिमूव किया जो कि फुल वाटर डैमेज पूरा फुल शॉर्ट था। हमने इसको वन बाय वन सारे कंपोनेंट को रिमूव करके न्यू कंपोनेंट रिप्लेसमेंट किया, फिर इसकी पावर आईसी को निकाला, रिवॉल्व किया और देन हमारा फ़ोन एकदम ओके हो गया। बूटिंग वगैरह सब कुछ एकदम ओके हो गया। फिर हमने इसको ऑन किया, सेट हमारा प्रॉपरली ऑन हो गया। ये आप देख सकते हैं, हमारा फ़ोन एकदम ऑन हो गया है। ये सेकंड लोगो पे आ गया, ये फ़ोन मेरा ऑन हो गया, प्रॉपरली वर्किंग है।